नमस्कार दोस्तों, वीडियो भंडार यूट्यूब में आपका स्वागत है। आज मैं ये आपको जेसीबी कंपनी की NXT 140 NXT 140 एक्वेटर है, इसकी टेक्निकल डिटेल बताऊंगा जितना मेरे को पता है, और इसका जो प्राइस भी बताऊंगा आपको क्या इसका जो प्राइस है, ऑन रोड प्राइस कितना क्या है। अगर हम इसके टेक्निकल की बात करें, जैसे कि इंजन से स्टार्ट करें, तो ये क्यूमिंस 4BT 3.9C वाटर कूल्ड 4 स्ट्रोक 4 सिलेंडर इंजन के साथ में है। इनलाइन डायरेक्ट इंजेक्शन टर्बो चार्ज के साथ में ट्रैक्टर आता है। और अगर हम इसके ग्रॉस पावर की बात करें तो 100 HP 2200 RPM पे करता है ये। और जो नेट पावर है इसकी वो 92 HP है 2200 RPM के साथ में। और जो डिस्प्लेसमेंट है 3.9 लीटर्स के साथ में है, ड्राई एयर फिल्टर के साथ में, सेकंड सेफ एलिमेंट के साथ में आता है। और वाटर कूल्ड इसका इंजन है अपना, रेडिएटर वेंटिकल ब्लॉक के साथ में। अगर हम इसके पंप की बात करें, हाइड्रोलिक सिस्टम की बात करें, 3 वर्किंग मोड के साथ में इसका पंप है, इको, पावर और पावर प्लस। जैसे कि हम बात करें इसके मिनिमम पंप की बात करें, मेन पंप है जो, वो इसका 2 वेरिएबल के साथ में डिस्प्लेसमेंट एक्सेल पिस्टन के साथ में आता है, टाइप के साथ में है। जो मैक्सिमम फ्लो है वो 120 लीटर पर मिनट के साथ में है। सर्वो पंप जो है गियर टाइप के साथ में है, जो मैक्सिमम फ्लो है उसका 20 लीटर पर मिनट के साथ में है। और कंट्रोल वॉल्व वगैरह इसकी सारी, अगर हम इसके रिलीफ वॉल्व सेटिंग की बात करें तो बूम, आर्म और बकेट की जो है 330 बार के साथ में। और जो स्विमिंग सर्किट है वो 279 बार के साथ 279। और अगर हम ट्रैवल सर्कल की सर्किट की बात करें तो 330 बार के साथ में आता है। और पायलट कंट्रोल 40 बार के साथ में आता है इसका। और जो इसकी बकेट है नहीं, ये जो बूम है इसकी टोटल लंबाई 9 मीटर के करीब इसकी लंबाई है, टोटल 9 मीटर के करीब, यानी कि 30 फुट के करीब जैसे इसकी लंबाई है पूरी। और जो गहराई है इसकी 4.5 से 5 मीटर के बीच में इसकी गहराई है, जो कि गहराई में खोदेगी मशीन, जैसा कि। और 4 सिलेंडर वाटर कूल्ड इंजन के साथ में आती है अपनी। जो टोटल है, जैसे कि बूम लेंथ है जो 4.70 मीटर के साथ में आता है। और जो डीपर लेंथ है वो 2.10 मीटर के साथ में आती है। और जो इसकी हाइट है, जैसे कि बूम को अगर हम ऊपर उठाएंगे तो ये 9 मीटर तक जाएगा टोटल बकेट के साथ में। और गहराई में ये 4.5 मीटर जैसे मैंने बताया था आपको। और जो लेंथ है इसकी, जैसे कि लंबाई अगर हम करेंगे, इसको अगर हम लंबा करेंगे तो 8 मीटर के करीब जाएगा ये। और अगर ये गहराई में खोदेगी तो 4.5 मीटर के करीब, और हाइट पे जाएगी, ऊपर की साइड जाएगी तो ये 9 मीटर तक पहुंचती इसका जो रीच है। और जैसे मैं आपको इसको दिखाता हूँ, ये इंटरनेट के साथ में कनेक्टिंग है, जैसे लाइव लिंक के साथ में, जो कि आपकी मशीन का पूरा डाटा सारा आप कहीं भी बैठ के देख सकते हो अपनी ऐप के द्वारा इसमें। और जैसे कि हम पहले इसके अगर कैबिन की बात करें, AC के साथ में है, जैसे एयर कूल्ड कैब के साथ में है। और काफ़ी लग्जरी कैब दी है, जो कि आदमी इस पर 8-10 घंटे अगर कंटिन्यू काम करे तो थकने का कोई मतलब ही नहीं बनता। और चढ़ने के लिए इन्होंने आर्म वगैरह दी हैं, साइड में साथ में साइड मिरर भी है, लाइट वगैरह दी हैं। और इधर ही अपना टोटली सिस्टम कंट्रोल वॉल्व, जैसे कि इसको आप वॉल्व बोलते हैं इसको, ये वॉल्व है जो कि आप इसको ऑफ करना चाहते हो, आप इसके ऊपर करने के बाद कोई भी ऑपरेशनल इसका कोई भी स्टिक वगैरह कोई भी काम नहीं करेगी। और नीचे करने के बाद ये टोटली ऑपरेटेड हो जाएगी, कंट्रोल है। अगर हम इसकी सीट की बात करें, डिलक्स सीट के साथ में है, आर्म रेस्ट के साथ में, सीट बेल्ट वगैरह सारी चीज़ें दी गई हैं कंपनी की तरफ से। काफ़ी आरामदायक सीट है और बहुत बड़ी सीट है, एडजस्ट कर सकते हो आप अपने अकॉर्डिंग। इधर ही अपना वेट के अकॉर्डिंग, और ये इधर आगे पीछे जिस तरीके से आप चाहते हो, ऊपर नीचे हाइट और वेट के अनुसार जैसे चाहो वैसे एडजस्ट कर सकते हो। और काफ़ी स्मूथ पैडल के साथ में है ये जो स्टिक वगैरह ये बनी इसकी काफ़ी स्मूथ के साथ में। ये अपना हॉर्न वगैरह ऑप्शन ये इधर दिया है इन्होंने। और जो चार्जिंग ऑप्शन और लाइट वगैरह के लिए ये इधर दिया है अपना ऑप्शन, फीचर्स वगैरह। और अगर हम इसके और फीचर देखेंगे तो आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो तो अपने अकॉर्डिंग की ऑप्शन वगैरह, इसका सारा स्टॉपिंग पॉइंट, AC के लिए सारे वेंट वगैरह, फैन वगैरह। और इधर ये डिस्प्ले दी है जो कि अपना कंपनी मशीन के सारी ऑपरेशनल सिस्टम, इंजन के रिलेटेड कोई भी अगर आपकी मशीन में फॉल्ट आएगा तो यहाँ डिस्प्ले हो जाएगी और वार्निंग उसकी ऑन हो जाएगी। और साथ में इधर दिए हुए हैं सारी डिटेल्स इसकी मशीन की, और इसके अकॉर्डिंग आप चलाओ अपने उसमें। काफ़ी अच्छी एफिशिएंसी, इकोनॉमिक वगैरह
काफ़ी अच्छी तरीके से ये ऑपरेट कर सकते हो अनजाना से अनजाना। इधर अपना टूल बॉक्स वगैरह दिए साथ में, ये अपना और भी टूल बॉक्स वगैरह, और इधर ये अपना बोतल होल्डर दिया है साथ में। काफ़ी लग्जरी है एकदम फर्स्ट क्लास। और जो विजिबिलिटी है फुल विजिबिलिटी के साथ में है। इधर अपना रूफ ओपन करने के लिए छत अगर सामने वाला ये भी ओपन हो जाता है, वो नीचे से भी ओपन हो जाता है। और साइड में शीशे में विंडो है, वो डोर लॉक दिया है। इधर अपना ये डोर लॉक खोलने के लिए यहाँ पे दिया है ऑप्शन। और अगर हम इसके जैसा कि इधर से देखें तो यहाँ पे इन्होंने कंपनी ने अपना ड्राई एयर फिल्टर के साथ में ये अपना एयर फिल्टर और ये अपना इंटरकूलर, काफ़ी बड़ा इंटरकूलर दिया है। अपना जो फ्यूज़ वगैरह है यहाँ पे दिए इसके अपने, आप इसके अकॉर्डिंग देख सकते हो, पढ़ के अपना फ्यूज़ वगैरह की चेक कर सकते हो। और इधर से अपना कोई भी अगर हाइड्रोलिक वगैरह में कोई भी प्रॉब्लम आए, लीकेज वगैरह आ जाए, तो आप यहाँ से लॉक लगा सकते हो। इसको लॉक लगाने के बाद कोई भी लीकेज वगैरह सब कुछ आपकी टोटली स्टॉप हो जाएगा पूरा। मशीन का इंजन के अलावा सारी चीज़ें बंद हो जाएंगी। और अगर इसको इंजन की बात करें तो आपको इंजन भी दिखा देता हूँ। जो इसका प्राइस है वो 24 लाख है, ऑन रोड प्राइस का 24 लाख है। और इधर अपना ये टूल बॉक्स दिया है लॉक के साथ में, ये काफ़ी बड़ा टूल बॉक्स है, काफ़ी हैवी, जैसे ग्रीस वगैरह के लिए आप इसमें अपना कोई भी चीज़, काफ़ी बड़ा टूल बॉक्स है, आप अपने सारे सामान इसके अंदर रख सकते हो। यहाँ पे अरे फिर बंद हो गया। ये अपना टूल ऊपर चढ़ने के लिए, ये साथ में रेलिंग भी दी है पकड़ने के लिए। इधर अपना हाइड्रोलिक ऑयल पंप टैंक। और अगर हम इसके इंजन की बात करें तो ये अपना कमसन का CUMMINS है, ये 4 सिलेंडर 4BT का। और टर्बो के साथ में ये रहा टर्बो चार्जर के साथ में AC वाला कंप्रेसर। ये अपना 4 सिलेंडर इंजन है अपना। और डीजल ख़त्म होने पे हवा निकालने के लिए। और साइलेंसर वगैरह साथ में दिया इसका। इधर अपना ये डीजल टैंक है, ये डीजल डालने के लिए। ये हाइड्रोलिक ऑयल और जो पंप है वो इधर दिया अपना हाइड्रोलिक पंप, जो कि अपना देख सकते हो सारी वॉल वगैरह सारी चीज़ें। और फिल्टर वगैरह सर्विस वगैरह करने के लिए काफ़ी आसान आरामदायक चीज़। और ये अपना हाइड्रोलिक पंप का लेवल भी है, इधर वार्निंग भी दी है। हाइड्रोलिक ऑयल टैंक आप देख सकते हो कितना क्या ऑयल है। इधर अपना वॉल वगैरह सारी चीज़ें दी हैं इसमें, फिल्टर वगैरह सारी डिटेल्स। चेन सिस्टम के साथ में है ये मशीन। ये पीछे वेट दिया है, हैवी वेट, ताकि मशीन काम करते टाइम कोई प्रॉब्लम ना हो। और ये नीचे से आप चेन सिस्टम इसका अपना, ये रोटेशन पंप वगैरह इसके। काफ़ी अच्छी मशीन है, एकदम बढ़िया फर्स्ट क्लास। कूलिंग के साथ में, AC कूलिंग के साथ में आती है मशीन। जो बूम है इसकी 9 मीटर लंबाई है, साथ में आता है। हाइट जो है 9 मीटर तक है इसकी। और गहराई अपना 8, गहराई 4.5 मीटर। और लंबाई है जो इसकी वो 8 मीटर के करीब है। ये अपना बकेट होगी इसकी, JCB कंपनी की। साथ में इधर लॉक भी दिया है, लॉक वगैरह लगाना चाहते हो। और अगर एक्स्ट्रा पाइप लगानी है ड्रिल मशीन वगैरह के लिए भी कंपनी ने ऑप्शन दिए हैं पूरे बूम पे। ये अपना हाइड्रोलिक जैक। और ऊपर ये दूसरा है, ये डबल हाइड्रोलिक जैक के साथ में लाइट वगैरह सिस्टम सारा काफ़ी अच्छी मशीन बनाई कंपनी ने, JCB कंपनी ने। ये NXT 140। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो लाइक करना, शेयर करना। थैंक यू दोस्तों।